टू विजिट मरमरा यूनिवर्सिटी, यूएस की नई यूनिवर्सिटी। Right now we are heading to another university. It's called the Halich University. It's a private university और हम आपको बताएंगे private university के बारे में। और इस वक्त हम बैठे हुए हैं इमरान साहब मेट्रो बस में, तो ये थोड़ा अजीब सा नाम है ना मेट्रो बस, मेट्रो प्लस बस, इसका मतलब ये रूट होता है लेकिन वो रोड पे ही होता है। हाँ, और इसका जो रूट होता है वो बिल्कुल कटा हुआ होता है, इसकी लाइन में कोई दूसरी गाड़ी नहीं आने वाली। यूनिवर्सिटी जा रहे हैं हम, प्राइवेट यूनिवर्सिटी। बस नहीं आ रही थी तो हमने सोचा चलो टैक्सी ले लेते हैं, पैसे खर्च करते हैं। बहुत पैसा है उनके पास, अम्मोई पार्टी है। अरे कहाँ पैसे, तो जस्ट वो मेन एंट्रेंस है यूनिवर्सिटी का। और ये मास्क, आई लव हलीच। सो विद मिस्टर मोहम्मद जाजिब वी आर गोइंग टू कैंपस विजिट। और ये कैंपस स्टार्ट हो रहा है, ये गार्डन है, यहाँ पर आकर बैठें। जाजिब भाई कोई भी ख़ास बात हो तो बताएं, हमारे इंडिया से स्टूडेंट्स आपको सुन रहे हैं। नॉट इंडिया, पाकिस्तान से भी हैं। अरे मुझे दो दिन पहले मिले पाकिस्तानी, उन्होंने कहा मतलब मैंने आपको देखा है। मैंने कहाँ देखा है, मुझे याद नहीं आ रहा है, यूट्यूब में देखा है। मैंने कहा चले यार, ये ऐसा होता है कि हम भी इंटरनेट पर सर्च करते हैं कि बेस्ट थिंग अबाउट एग्जैक्टली इंडिया और पाकिस्तान की वीडियो से आती है। तो दिस अबाउट द गार्डन, लाइक in the summer times they open the shades so that you can sit it, and in the like when there is no sun and everything, so they close it, you can sit on the ground, you have the sitting area for everyone. This is a good time when you have the break for 1 hour, 2 hours, so you can sit with your friends and having everything between the classes. You can enjoy it. It's a nice, and they are going to road. Tell us about the buildings. This one is the administration. Wait, this one is called the rector office. Rector office. Rector building. They have the all administrative, like finance, international office, student affairs. Okay, IT department. Every the single the main department held there. Okay, and in front of the rector office, we have the yemekhane. Because mess. The mess, the food court. The food court or yemekhane. Because it's in front of the park, so that students, if they get tired of sitting there, let's go and eat it. Yeah. This is mess. Yeah. This is mess of cafeteria. You can say that this is the mixer. Like, mix up. The mess is there where you can take the food. Okay, but we have the 1-5 restaurants as well from a different brand, so that if you want to eat like pizza, you want to eat the Turkish shikofta, durum, so yeah, you can eat whatever you want to. Okay, we that's have the great. All options, like if you want to eat some traditional Turkish food there, and but if you want to go to the cafeteria, there's like the fast food, or you want to the famous Turkish famous food. Imran but didn't like it. Yes, I don't like shikofta. I hate shikofta. Okay, shikofta. And this is the like the mess, you can say whatever I you think, want. Okay. Yeah. You were asking about the price, right? Huh. So this is the price. Like, four things. You will get in 100 lira. Not bad, yeah. Anayemif, main food, you have to pay 60 lira.
So and then it's like 20 years for it's expensive. We are compared in like, you know, developed university se, yani public university. Of course, public university. वैसे बाहर से अगर compare करते हैं तो ठीक है, वो इतना मुश्किल बहना नहीं है. Public universities are subsidized by government. Exactly. So in the like this is 4 p.m. right? Nearly 4 p.m. तो देखें भाई ये सब चल रहा है. We have only one. But when it's like from 11 till 3, 1, 2, 3. All okay. During the rush hour. Yeah, during the hours when students great. Are... भाई अगर बहुत ज़्यादा भीड़ होती है तो इनके तीन जो हैं ये खुल जाते हैं. और ये बता रहे हैं कैटरिंग A1, A2 और A3 इस तरीके से ये कैटरिंग जो है खुल जाती है. फिर ये पांच रेस्टोरेंट है अलग अलग टाइप के, मतलब ये फास्ट फूड यहाँ भी है, वहाँ पे पिज़्ज़ा है, यहाँ पे सारा मिक्सर है चाइनीज का. ओके तो ये हो गया भाई आपका कैफेटेरिया. अब यहाँ से चलते हैं दूसरे जोन में. कहाँ लेकर चलते हैं जासिफ साहब? This is a conference area. They are having the event for the 100 years of Turkey. And this is a big one. So I think so. More than 500 students can fit here. Mm-hmm. Okay. The auditorium is so beautiful. Yeah, exactly. And so big. Yeah. Mm-hmm. Spacious. Let's go out. Imran? यूनिवर्सिटी देख के दोबारा एडमिशन लेने का मन तो नहीं कर रहा है? हाँ मन तो कर रहा है भाई. यूनिवर्सिटी बहुत अच्छी है, बहुत खूबसूरत, बहुत बड़ी. पीनी है सारा. अच्छा चाय कॉफ़ी ओपन एरिया में है. सिगरेट वगैरह उड़ाओ खूब, धुएं जितने निकाल सकते हो निकाल दो. अलग तीन कैफे, चार कैफे अलग है. ये यूनिवर्सिटी का कैफे है, मतलब कि ओन बाई यूनिवर्सिटी है. अच्छा तो ये स्मॉल कैफे और ये इनका ओल्ड, जब से 25 साल जब से शुरू हुए ना, जब से ही कैफे इनके साथ. अच्छा अच्छा जब इन्होंने इनको उन्होंने छोटा सा एरिया दिया कि आपका आप जो कंजॉय करो. चलें बढ़िया हो गया. तो इसके तो प्राइस भी फिर कम होंगे अगर यूनिवर्सिटी का, तो इसके प्राइस नॉर्मल है, उनसे कम है ना. हाँ वही है. दिस इज द मेडिसिन ब्लॉक. ये पूरा ब्लॉक मेडिसिन. अच्छा मेडिकल की स्टडियाँ होती है. मेडिसिन का पूरा फैकल्टी ऑफ मेडिसिन देख सकते हैं भैया. और इधर आई लव हलीच. तो ब्लॉक्स में डिवाइडेड है ये पूरा कैंपस एक से लेकर 12 तक. क्लासे हर ब्लॉक में होती हैं आपकी. क्लासें डिपेंड करती है कि आपकी इंजीनियरिंग, जैसे अगर फिजिक्स है और मेडिकल वालों की भी फिजिक्स होती है, सही है, तो वो आपकी इंजीनियरिंग ब्लॉक में होगी, सही है. मगर आपका मेन ब्लॉक है जहाँ पे आपको आपका एडवाइज़र मिलेंगे, टीचर्स के रूम मिलेंगे, ये वाले. ओके Faculty of Arts and Fashion Design, everything. Okay. So this is the proper kitchen for the cookery classes. Okay, and the gastronomy. Yeah. Okay, tourism and management. Hotel management. We can't go to the kitchen. Okay. Inside because of the like cleaning and everything. But we can see the outside. खुशबू बड़ी आ रही है भाई, कैमरे के अंदर नहीं आएगी शायद. एक किचन है, ये वो बेकरी का है, बेकिंग का. ये प्रॉपर किचन है. अच्छा होटल और मैनेजमेंट में जो इंटरेस्टेड है उनके लिए ये है. अच्छा भाई देख लें, बहुत सारे किचन है, दो तीन किचन है और बैकिंग एरिया है. होटल एंड मैनेजमेंट के जो भी स्टूडेंट्स हैं इंटरेस्टेड है वो देख सकते हैं. हो जाओ. तो इस पूरी स्ट्रीट को कैफे स्ट्रीट कहा जाता है. बहुत ज़्यादा कैफे होने की वजह से. तो ये डॉम्स ब्लॉक है. ये वाला और दिस वन जस्ट फॉर गर्ल्स. या ओनली फॉर गर्ल्स राइट नाउ. तो ये दोनों बिल्डिंग जो आप देख रहे हैं भाई ये गर्ल्स के लिए डॉम है. खूबसूरत है, बाहर रोड चल रहा है, बेहतरीन फैसिलिटीज़ अच्छी हैं यार, जो बात है. यानी इंफ्रास्ट्रक्चर कमाल का है और बिल्कुल मॉडर्न स्टाइल ज़बरदस्त तरीके से बनाया है. स्पोर्ट्स सेंटर, लेट्स विजिट. स्विमिंग की खुशबू आ रही है मुझे. दिस क्लोरीन की, ये जो पूल स्विमिंग पूल है ये इक्वल है, क्या नाम है, ओलंपिक साइज. अच्छा ओलंपिक साइज के इक्वल है. या आई थिंक यहां पे वन फुटबॉल के लिए उसका गेम का याद नहीं है.
वॉलीबॉल। दिस इज लाइब्रेरी। There are many private computers that you want to need. You can use them. This thing is full of like books and everything. Different kind of subjects, like which subject they want, so they can find it easily. English, Turkish, both. तो इस वक्त हम हलीच यूनिवर्सिटी के टेरेस एरिया पर, और यहाँ से आप नज़ारे देखें। सामने अली बेग कोई मेट्रो स्टेशन है, वैसे बता रहे हैं कि सिर्फ 15 मिनट्स की वॉकिंग डिस्टेंस पर है, और यहाँ से बसेस भी निकलती हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। हर आधे घंटे में निकलती है 6 बजे तक, स्टूडेंट्स को जो छोड़ कर आती है। 8 बजे से लेके 12 बजे तक हर 15 मिनट में निकलती हैं। अच्छा, सही है। और जैसे ही 12 बजते हैं फिर हर आधे घंटे बाद निकलती। यानी अगर आपको घर जाना हो तो आराम से जाएँ, फिर वहाँ से लेकर भी आती होगी जहाँ तक उम्मीद है। हाँ, तो एक तरीके से पिक एंड ड्रॉप रहता है। हाँ, अली बेग वैसे आना जाना रहता है। फिर मेट्रो से एक बार आप कनेक्ट हो जाएंगे तो फिर आप दूसरी लाइन से आराम से अपने घर पर पहुँच सकते हैं। और मास्टर स्टूडेंट के लिए 10 बजे तक चलती है। 10 बजे तक वो मास्टर स्टूडेंट चेक करते हैं कि मास्टर स्टूडेंट्स हैं या नहीं, वो कार्ड से वो तो पता चले जाएगा। तो भाई ये है, फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी है। हाँ, लोकेशन बहुत अच्छी है, एयरपोर्ट से जस्ट आधा किलोमीटर आधा घंटे की दूरी पर है। और सेम चीज़ है कि यहाँ पर भी पार्क है आपका, आपको चेयर पे नहीं बैठना, पार्क में बैठना, तो डिपेंड ऑन। तो ये है भाई हलीच यूनिवर्सिटी का कैंपस टूर। होप कि आपको पसंद आया है, इंटरेस्टेड हैं, कोई भी क्यूरी है तो हम आपकी तमाम क्यूरीज का क्वेश्चंस का वेट कर रहे हैं। और दरवाजे खुले हुए हैं, आएँ घूमें, खुद देखें।